एक दिन टीचर गणित पढ़ा रहे थे और तभी उन्होंने बोर्ड पर एक बड़ा सा प्रश्न लिखा, 5 आम जमा 3 आम बराबरे कितने होंगे। टीचर ने तुरंत रोहन को खड़ा किया और पूछा, रोहन बताओ इसका जवाब क्या होगा। तभी रोहन ने अपना दिमाग लगाया और बोला, सर इसका जवाब होगा एक बड़ी टोकरी। रोहन का जवाब सुनकर सब बच्चे हंसने लगते हैं। तभी गुस्से में टीचर, अरे बेवकूफ, इसका जवाब टोकरी कैसे, तुम्हें जोड़ना नहीं आता क्या। तभी रोहन बड़े एटीट्यूड से बोला, उसे सुनने से पहले कौन कौन 2025 में अपने माँ के सपनों को पूरा होते हुए देखना चाहता है। इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में अपना नेम लिखें। रोहन ने कहा, अरे सर अगर 5 आम और 3 आम को एक साथ रखेंगे तो टोकरी तो चाहिए ही ना।